हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोग का हमारे एक और नई वीडियो में। और फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि अगर आप फेसबुक यूज करते हो और कोई भी फेसबुक वीडियो जैसे ही ओपन करते हो तो यहाँ से देख सकते हैं आप नीचे में इसका जो स्पीकर है वो ऑफ होके आता है, यानी ऑटोमेटिकली इसका साउंड ख़त्म हो जाता है। फिर आप जब उस स्पीकर पर टैप करते हो तब आपका वॉइस देखने को मिलता है या वो भी देखने को नहीं मिलता है। तो अगर आप इस प्रॉब्लम को ठीक करना चाहते हो तो यहाँ से प्रोफाइल के राइट साइड में देखिए, यहाँ से आपको एक 3 लाइनिंग का ऑप्शन दिखेगा जिस पे प्रोफाइल का फोटो भी लगा होगा। तो सिंपली आपको उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद एक सेटिंग का लोगो दिखेगा यहाँ पे आपको सर्च बार के जस्ट लेफ्ट साइड में, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सेटिंग वाले लोगो पे क्लिक करोगे उसके बाद 2-4 सेकंड आपको वेट करना है। और देखिए यहाँ से कुछ ऐसा पेज आपके स्क्रीन पे ओपन हो जाएगा। उसके बाद थोड़ा सा आपको नीचे आना है। देखिए नीचे आने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखेगा मीडिया का, देखिए यहाँ से, तो आपको मीडिया वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही मीडिया वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो नीचे आना है थोड़ा सा, और यहाँ से आपको देखना है वीडियो स्टार्ट विथ साउंड का। अगर आप ये इस पे देखिए, ये ऑप्शन यहाँ से मेरे में इनेबल नहीं है। अगर इसको इनेबल कर दोगे तो जो आपका वीडियो स्टार्ट होगा वो साउंड के साथ इनेबल होगा। ये सेटिंग्स ऑफ था, इसी के कारण वो साउंड नहीं सुनाई दे रहा था। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं।